मोटर बंद डाल लेंगे इसमें। पानी की टिल्लू नहीं चल रही है इसकी। कूलर तो ठीक है ना? हाँ कूलर बहुत बेस्ट है। चालू है। ये टंकी पे जोर पड़ेगा तो इतना भी भरा, इससे और ऊपर थोड़ा सा चल जाएगा। नहीं भरेगा। इसको बंद नहीं जी भी बता देंगे कम क्या करना हो रहा। दिवाली के 5.5 हजार 5 हजार। ठंडी में तो बर्फ जम जाता है अच्छा अच्छा बस इसके अंदर आप लोग पानी चलेगा थोड़ा दोनों ठंडा। में? हाँ दोनों। थोड़ा ठंडा यार। ये तो वाटी खराब है। मर जाएगा ए जो पानी नहीं मैंने चला गया कोई तो यार बड़ी बात चला ना, पानी से बचेगा। ठंडा मौसम चला गया काटा कर हेलो आवाज नहीं आई। कहते हैं हां कहते हैं हम तो नहीं तो उन्होंने छत पे क्या बोला? हां वो मेंटेन करेंगे मैंने कहा नहीं दिया मैंने दिया उनकी क्या देखा